दोस्तों आज हम आपको बताएंगे 3 ऐसे गजब के दिमाग हिला देने वाले फैक्ट जिन्हें सुनकर आप भी कहेंगे नंबर 3 दोस्तों, इस दुनिया में एक मिर्च ऐसी भी पाई जाती है जो कि सबसे तीखी होती है। उस मिर्च का नाम है ड्रैगन ब्रीथ। इसको खाने से आपकी मौत भी हो सकती है। नंबर 2 गाइस, क्या आपको पता है कि जिस लाइफ बॉय साबुन को हम सबके यहाँ पर घिस घिस कर लगाकर नहाते हैं, उस साबुन से अमेरिका में कुत्ते नहाते हैं। वहाँ के सरकार ने लाइफ बॉय साबुन को लोगों के लिए बैन कर दिया है क्योंकि ये साबुन इंसानों की स्किन के लिए खतरनाक होता है। नंबर 1 गाइस, क्या आपको पता है कि कोका कोला और पेप्सी की कंपनी में अगर कोई कोल्ड ड्रिंक पीते हुए पकड़ा जाता है तो उसे तुरंत ही कंपनी से फायर कर दिया जाता है। इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए स्टे क्यूरियस, थिंक सेल्फ फ्यूरियस। थैंक यू।